بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا وقال تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبايعتم بالعين ورزيتم بالزرع وأخذتم بأذناب البقر وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا يرفعه عن أعناقكم حتى ترجوا إلى دينكم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے پیارے بھائیو, ایک تو یہاں دل میں خوش ہونا چاہیے, گرمی بھی تھوڑا ہے لیکن اللہ کے لیے تھوڑا سا تکلیف برداشت کرنا. مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ کے راستے میں حشاش بشاش پیرنا اللہ کو بہت پسند ہے. اللہ کے راستے میں حشاش بشاش, جیسے آدمی بہت بڑے کمائی کر رہا ہے اور کمائی ہے بھی بڑی. میں ایک کم 80 میں حج پر گیا تھا, پہلے حج میں بحری جہاز میں 3 مہینے لگتے سفینہ عابد میں, پورا ہفتہ کراچی سے جدے اور ایک ہفتہ سمندر میں لگتا تھا. پھر وہاں اس وقت تبلیغ کا کام کھلا تھا, مکے میں مرکز تھا, ہم نے بہت سے راتیں وہاں گزاری. مسجد الحفاظ مکے میں تبلیغی مرکز, مدینہ میں مسجد نور تھا. تو وہاں ایک عالم تھا مولانا غلام رسول صاحب پاکستانی, وہ حسین احمد مندی رحمہ اللہ کے شاگرد بھی تھے اور مولانا یوسف رحمہ اللہ کے ساتھ بھی تبلیغ میں وقت لگایا. عصر کے بعد باب عبدالعزیز کے سامنے برآمدے میں پاکستانیوں کو, انڈیا اردو والوں کو حج کا طریقہ, حج کے ایام سے سکھاتے تھے. بھائی دوسرا مکی صاحب مشہور ہے, وہ مغرب کے بعد باب العمرہ کے سامنے مطاف میں اس وقت بیان, لیکن یہ عصر کے بعد. اور وہاں سعودیہ میں عصر کا نماز آپ کو پتہ ہے مثل اول کے بعد ہوتی, مغرب بابی 3.5 گھنٹے ہوتے ہیں. تو وہاں جمعرات, جیسا جمعرات ہے عصر کے بعد ہم اس کے مذاکرے میں بیٹھے تھے. تو جب بیان 1 گھنٹہ بیان کرتا تھا, پھر مغرب کو 2 گھنٹے بچتے تھے. تو میں نے دل میں خیال کیا کہ یہ بیان سے فارغ ہو جائے تو میں ان سے پوچھوں گا کہ حضرت آج تو شب جمعہ ہے, مرکز جو ہے مسجد حرام سے 1 کلومیٹر باب عمر کے پیچھے ہے, وہاں جائیں گے. اور بیت اللہ میں تو ایک نماز 1 لاکھ کا ہے, اور تبلیغ والے کہیں کہ اللہ کے راستے میں 49 کروڑ ہے, اگر وہاں 49 کروڑ ملتے ہیں تو پھر 1 لاکھ کا چھوڑنا آسان ہے. اگر ایسا ہو کہ وہاں 49 کروڑ نہیں ملتے تو پھر یہ لاکھ کی نماز تو ہم چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. میرے دل میں ہے کہ یہ بیان سے فارغ ہو جائے تو میں ان کے سامنے یہ بات رکھوں. معمولی عالم نہیں تھے, بہت بڑے عالم تھے. اس نے کہا میرا بیٹا ایک 20 سال کا ہے تو اس کی 20 حج ہے, 15 سال کا ہے تو 15 حج, یعنی کافی زمانے سے پورا فیملی کے ساتھ. تو اللہ کی شان جو سوال میں نہیں پوچھنا تھا, ایک دوسرے ساتھی نے اس سے پوچھا کہ حضرت آج شب جمعہ ہے وہاں مرکز میں, وہ اگر 49 کروڑ ملتا ہے تو جائیں گے, اگر وہ نہیں ملتا ہے تو یہ لاکھ کی نماز تو نہیں چھوڑ سکتے. یقین کرو ان کانوں نے سنا ہے اللہ کے راستے میں. فرمایا جن کو یقین ہے وہ چلا جائے, ان کو جو شک میں ہے وہ نہ چلا جائے, جو شک میں ہے وہ نہ چلا جائے, ان کو نہیں ملے گی, جن کو یقین ہے اس کو ملی. تو میرے پیارے میں عرض کر رہا ہوں کہ یہاں جو آپ مغرب کی نماز پڑھی, عشاء کی نماز, ایک نماز پڑھ 49 کروڑ کا ملی. اور یہ بھی بخاری شریف کی حدیث ہے, یہ اپنی طرف سے بات نہیں ہے, بخاری کے لغدوۃن فی سبیل اللہ وروۃن خیر من الدنیا وما فیہا. علماء کہ عمروں میں اللہ برکت دے, جو قبروں میں اللہ ان کے قبر کو نور بنا دے. علماء نے بڑی باریکیاں لے, غدوتن او روحتن عربی گرامر میں نکرا ہے, یہ علماء جانتے ہیں, معرفہ نہیں ہے. کیا مطلب کہ سارا صبح نہیں, سارا شام نہیں, تھوڑا سا وقت صبح کو یا تھوڑا سا وقت
जैसे अभी ये सुबह जुमे में है, थोड़ा सा वक्त भी यकीन करो ये मेरी मेरा फतवा नहीं है, हजरत मोहम्मद खुदा पाक की कसम, ये सारी पाकिस्तान तो बहुत छूटी है, सारी दुनिया की हुकूमत मिल जाए इससे इस रास्ते में एक सुबह या एक शाम लगाना, ये नबी ने कीमत लगाया इससे ज्यादा कीमत है। और नबी की कीमत लगाना सही है या हमारा समझ, ये दो किताबों में मुझे मिला, एक तो बहुत बड़े आलिम शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस सिद्दीकी के तफसीर में कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो अकल दिया था, अकल सारे दुनिया के इंसानों के मुकाबले में 99% अकल अकेले मोहम्मद, 1% बाकी अरब इंसानों पर तकसीम है। इतने अकल वाला आदमी खुद भी नहीं समझता है और अकल वाले के पीछे नहीं चलता है, आदमी खुद भी ना बीना है और देखने वाले के पीछे नहीं, वो तो गड़े में गिरेगा, ऐसा है या नहीं, खुद भी नहीं देखता है और जो आंखों वाला है उनके हाथ भी नहीं पकड़ता, तो वो कहां जाएगा, वो तो गिरेगा। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, ये सब भाइयों से दरखास्त है, यहां कुछ सिर्फ सवाब तो मिलेगी लेकिन कुछ नियत करके यहां से घरों में लेके जाओ। अभी असर को पीर साहब ने बहुत प्यारी बात की, कम से कम ये तो करो, बहुत मुझे बहुत प्यारी लगी। बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं मुफ्ती जैनुल आबिदीन साहब, वो फरमाते थे कि हर चीज की एक हैसियत होती है, हर चीज की, चीनी की हैसियत क्या है, मिठास, चीनी की हैसियत, दो चमचे चीनी प्याले में डाला लेकिन मीठा नहीं है तो लोग क्या कहें, ये चीनी नहीं है भाई, कुछ और चीज है, नाम चीनी है लेकिन चीनी। हाँ, 10 आदमियों की सालन है और आधा चट और आधा पाव मिर्चे इसमें डाली, सब्ज मिर्चे, और बिल्कुल उसमें वो नहीं है कड़वापन, तो कि भाई ये तो नाम मिर्च है लेकिन मिर्चे नहीं, हर चीज की एक हैसियत होती। इस तरह दीन की भी हैसियत है, कलमे की भी, कि वो फैलता रहेगा, वो एक जगह पर ठहरता नहीं। कलमा क्या होता है और सारी दुनिया की ताकत है उसको रोक नहीं सकेंगे, जितनी ताकत है कि कलमा न फैले, जब कलमा वजूद, लेकिन अभी कलमा है नहीं तो जो चीज है नहीं वो कैसा फैले। कलमे की हकीकत हमारे साथ नहीं, कलमे के अल्फाज भी ऐसे है कि अल्लाह हमें माफ कर, तो फरमाया कि घर वालों से कलम से कम कलमा तो सुनो के सही, यानी अपना कलमा भी मौली साहब के सामने वो सुनाओ के भाई मेरे कलमे के अल्फाज तो गलत नहीं है, कौन कौन सुनाएगा, शर्माना नहीं है। सहाबा बूढ़े होकर की दीन सीखते थे, हम शर्मते हैं दुनिया की चीजों में सीखने में नहीं, शर्म बेइज्जती भी बर्दाश्त करते हैं लेकिन दीन सीखने में, कलमे के अल्फाज, नमाज के वो चीजें सीखना, पाकी ना पाकी सीखना, घरों में बताना। एक मुफ्ती साहब से मैंने सुना कि लोग ये कपड़े जो धोते हैं उस मशीन को क्या कहते हैं, वॉशिंग मशीन में डालते हैं पाक ना पाक, फिर पानी बहाते हैं, निचोड़ते नहीं है, तो हमारे फिक्र में थे जब निचोड़ा नहीं है अपने ताकत के मुताबिक जोर, वो पाक नहीं है। अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह फरमाते थे धोबी कपड़े साफ तो करते हैं पाक नहीं करते, साफ तो करते हैं पाक नहीं करते, ना पाक कपड़ों में नमाज हो जाती। हमें कब घर वालों को बताया है ये, वो किसी मौली के पास जाएंगे कि ऐसा कपड़ा न छोड़ना भी जरूरी है, 3 मर्तबा धोना 3 मर्तबा न छोड़। दीन सीखा नहीं है, अल्लाह हम सबको माफ करे। तो मेरे प्यारे भाई ये जरूरियाती दीन है। मेरे प्यारे भाई मैंने कुरान की आयत तिलावत की, ये उमर पालनपुरी रहमतुल्लाह लिसानुद्दावा लिसानुतबलीग उसने रायवन के इज्तिमा में बयान की थी, इससे एक मसला वो समझाने की कोशिश की कि इंसान के पास दो चीजें हैं, इंसान के पास एक दुनियावी इंसान की जरूरत है, मकान है, बीवी है, खाना है, पीना है, सहूलत है, दुनिया रिज़्क, सिर्फ खाने पीने को नहीं कहते, इंसान दुनिया में 3 चीजों से फायदा उठाता है, ये सारा रिज़्क में, एक इंसान के रिज़्क का मसला है, एक इंसान के आखिरत का मसला है, दुनिया के रिज़्क आखिरत इसके जाब्ते एक नहीं है। दुनिया के रिज़्क की जिम्मेदारी अल्लाह ने अपने हाथ में ली, दुनिया के रिज़्क जिम्मेदारी किसने ली है,
मन का नयूरी तो आज लाता, ये कुरान है, बीबीसी की खबर में ये कुरान है, जो दुनिया का तालिब हो अजल्ला लहू फीहा मा नशा लिमन नूरी, उसको दुनिया इतना मिलेगा आसमान और जमीन का पैदा करने वाला कहता है जितना हम चाहे, ये नहीं बताया जितना मेहनत करेगा उतना मिलेगा, ये कहां कुरान में नहीं है, दुनिया उसको इतना मिलेगा जितना और जिसको हम चाहे। लेकिन जब इंसान ने सारी इस्तेदादी दुनिया का माने में लगी सुम्मा जअलना लहू जहन्नम यसलाह मज़मूम मदहूरा, तो दोज़ख में जाएगा बुरे हाल में। तो दुनिया जो है, और ये एक जगह नहीं, कुरान सारा भरा पड़ा है, अल्लाह यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर, अल्लाह जिसको चाहता है रिज़्क़ तंग करता है, जिसको चाहता है खोलता है, ये मतलब नहीं जिसको ज्यादा दिया है उससे ज्यादा रज़ी, ये इम्तिहान है, किसी का फकर में इम्तिहान लेते किसी का माल में, लेकिन माल वाला इम्तिहान हम सारे चाहते हैं, लेकिन इसमें बड़े बड़े लोग फेल हो जाते हैं। यकीन करो, मौलाना सईद अहमद खान साहब फरमाते थे, ये बात तुम्हें अजीब लगी कि लेकिन बहुत बड़े वली की बात है, माल का नशा शराब के नशे से 1000 दर्जा बड़ा हुआ है, माल का नशा शराब के नशे से, शराब का नशा 3-4 घंटे पी करके खत्म हो जाता है, लेकिन माल का नशा मौत पर खतर होता है, ये हर आदमी की बस की बात नहीं, माल जब आता है इंसान में एक नशा आता है कि मैं कुछ हूं, तो मालदारी का इम्तिहान सख्त है, लेकिन ये मालदारी मिलना इंसान के मेहनत पर नहीं है। मुशरिकी ने मक्का का एक एतराज था कि ये नबूवत एक यतीम को क्यों मिली, मक्के में एक सरदार है तायफ में, उनको मिलनी थी, बहुत बड़ा ओहदा है किसी ये गरीब आदमी को, अल्लाह ने किया जवाब दिया हम यक्समूना रहमत रब्बिक नहनु कसमना बैना उमाइशतुम, नबूवत तो बहुत बड़ी चीज है, इनके दुनिया की जिंदगी भी हमने तकसीम का है, किसी को झोंपड़े में बसा रहे, किसी को करोड़ों के कूटी में, ये कि नहीं कि करोड़ी की कूटी वाले से ज्यादा, करून को इतना माल दिया था कि संभाल नहीं सकता, मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कुछ भी नहीं था, अल्लाह को पसंद, अल्लाह क्योंकि अल्लाह के हाथ दुनिया की कोई कीमत नहीं, खुदाई पाक की कसम हमारे सबके दिल में गंदी, हमारे दिलों में दुनिया की मोहब्बत है, वरना तर्मिजी शरीफ में हदीस है ये सारी दुनिया अल्लाह के हाँ उसके मच्छर, मच्छर तो बहुत बड़ी चीज है, मच्छर मच्छर के पर के बराबर भी नहीं, इस तरह करो तो मच्छर का पर उड़ जाएगा, उसकी कोई कीमत होती है। यहाँ मुफ्ती माइनुद्दीन साहब की कब्र हो अल्लाह जून जन्नत नसीब कर दे, यहाँ सिटरी में थे, इधर मेंबर पर बयान भी करते थे इंतकाल, वो कहते हैं यहाँ मच्छर का पर बताया, पर जब मच्छर के साथ होता है कुछ फायदे का होता है, जब मच्छर से वो मच्छर तो उड़ तो सकता है लेकिन मच्छर से काट तो फिर किस काम का भी नहीं होता है। ये सारी दुनिया की कीमत अल्लाह के हाँ अल्लाह के नबी ने बताया, ये तो हमारे दिल गंदे है, हमारे दिलों में इसकी कीमत है। तो मेरे प्यारे भाई ये दिल में बैठाओ, रिजक इंसान के मेहनत पर नहीं है। बहुत प्यारी हदीस है, बहुत प्यारी देखने की काबिल है, एक हदीस सारा दिन उसमें समोया हुआ है, फजाइले सदकात सफा 97 कहां पर है, फजाइले सदकात सफा 97 जलालुद्दीन सुयूती बहुत बड़े आलिम ने नकल किया, ऐसे नकल किया है फजाइले सदकात में, वो लिखते हैं कि हजरत जुबैर रज़ी नबी अलैहि सलाम के पास आए, ये पुपीजात भाई था जुबैर, सफिया रज़ी का बेटा, सफिया नबी अलैहि सलाम की पुपी थी, उसका बेटा था जुबैर, नबी अलैहि सलाम के पास, वो कहते हैं मैं नबी अलैहि सलाम के पास आया, नबी अलैहि सलाम ने मेरे पगड़ी का शमला पकड़ करके हिलाया, जुबैर बताओ अल्लाह ने किया फरमाया, मैंने कहा कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल जानते ही क्या फरमाया, फरमाया जब अल्लाह अर्श पर जलवा अफरोज हो गए तो अपने बंदों की तरह नजर रहमत की, जब अल्लाह अर्श पर जलवा अफरोज हो गए तो अपने नजर बंदों की तरह, और ये फरमाया हे मेरे बंदो तुम मेरे बंदे हो, मैं तुम्हारा परवरदिगार हूँ, रेजक रसान हूँ, तुम्हारी रोजिया मेरे हाथ में है, तुम्हारी रोजिया, ये हदीस है मेरे प्यारे, मैं अपने तरफ से नहीं कहता हूँ, नबी की बात है, तुम अपने आप को उस चीज के अंदर ज्यादा मशक्कत में न डालो जिसकी जिम्मेदारी मैं नहीं, ये मना नहीं है कि दुकान न करो जिम्मेदारा न करो, करो लेकिन इतना ज्यादा न कपाओ, कुछ वक्त दिन को भी दे दो, तुम अपने आप को उस चीज के अंदर मशक्कत में न डालो जिसकी जिम्मेदारी
मैं नहीं लिए, जिम्मेदार जी किसने लिए? अल्लाह ने। और फिर फरमाया और बताओ अल्लाह ने क्या फरमाया है? अल्लाह ने फरमाया है, अल्लाह ने फरमाया है, तू लोगों पर तंगी न करो ताकि मैं तुम पर तंगी न करूं। ये अल्लाह पाक की बात है, नबी अपने जुबान में नकल करते हैं हदीसी कुदसी। तू लोगों को मुशक्कत में न डालो ताकि मैं तुमको मुशक्कत। खुदा पाक की कसम आज सारे मुसलमान परेशान इसलिए कि दूसरे को मुशक्कत में डाले। इस्लाम की छोटी सी छोटी चीज हम में नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल ईमानु बिज़ु व सबऊन शोबा, ईमान के 70 से कुछ ऊपर शाखे हैं। कितने? 70 या 77 शाखे हैं। इसमें सबसे ऊंची चीज कलमा ला इला अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, और सबसे कम दर्जे के इमातातुल अज़ा अन तारीक, रास्ते से तकलीफ देह चीज को हटाना है। ये सबसे मामूली चीज है, यानी बहुत थोड़ी सी चीज। वो जो मामूली चीज है खुदा पाक की कसम अभी वो मुसलमानों में नहीं। मैं खुद घर से निकलता हूँ, नाम नहीं लूंगा फिर आप नाराज होंगे, दुनिया भी बहुत बड़े तालीम वाला, रोजाना घर को धोता है और रोड में पानी, मैं मोटरसाइकिल के चिंटे निकल जाए है, दुनिया भी तालीम वाला डिग्री हासिल की है। उसको लोग बड़े लोग समझते हैं, लेकिन रोड में पानी गर्म धो करके रोड में पानी खड़ा कर दे। अगर उससे कहे कि क्या करते हो, कहते सरकारी रोड है। सरकारी रोड तो है लेकिन तुम्हारे बाप का तो नहीं है, लोगों के लिए तकलीफ है। ये एक एक मैं सिर्फ नमूना बन, सब ऐसे है। रीढ़ी वाला भी जालिम है, मौलाना वो बताते थे तारिक जमील से, रीढ़ी को ऐसी जगह खड़ा करता है कि लोगों के लिए रास्ता बंद कर दिया। एक दूसरे की तकलीफ को वो कुछ वो समझता नहीं। ये अल्लाह पाक का जाब्ता है कि तू लोगों को मुशक्कत में न डालो ताकि मैं तुमको, तुम लोगों के लिए आसानी पैदा करो ताकि मैं तुम्हारे लिए आसानी पैदा करूं। रिज़्क का दरवाजा 7 आसमानों के ऊपर है, रिज़्क दुकानों में नहीं है। ये रोशनी इस बल्ब में नहीं है, पीछे इसके वो दिखाई नहीं देता जहां से आ रहा है। ये पंखा जो चल रहा है, ये ताकत इस पंखे में नहीं है, दिखाई यहां से है। इस तरह दिखाई दुकान मुलाजमत से है, फैसले ऊपर से होते हैं आसमान से। किसको कितना देना चाहिए, किसको कितना देना चाहिए, ये पहले से तय हुआ है। ओहो, मौलाना उमर पालनपुरी ने एक बयान में फरमाया, तबलीग में सबसे रुकावट क्या चीज बनती है? माश का फिकर, कि तबलीग में निकलूंगा तो क्या खाऊंगा। वो फरमाते हैं रिज़्क के लिए अजीब बात कि जमीन आसमान के पैदा होने से 50,000 साल पहले अल्लाह ने एक मखलूक पैदा किया, कलम, उसको लिख, उस पर अपने इलम का फिजान किया, तकदीरें वहां लिखी हुई है। तुम्हारा लिज़्ज़त जमीन आसमान के पैदा होने से 50,000 साल पहले लिखा हुआ है, इसमें कोई कमी नहीं आई। रिज़्क का दरवाजा 7 आसमानों के ऊपर है, जो अर्श के साथ 9 दिन को बंद होता है ना, उसमें से हर इंसान के लिए रोजी उतारी जाती है, उसकी नियत की बकदर, उसकी अखराजात की बकदर, उसकी अता की बकदर। जो ज्यादा खर्च करता है उसके लिए ज्यादा उतारा, जो कम उसके लिए कम, जो रोकता है उससे रोकता है। जुबेर खुद भी कहो लोगों को, कहलाओ बांध करके न रोको ताकि अल्लाह तुमसे बांध करके न करे। एक अजीब बात आज मैंने देखी, एक बहुत बड़े आलम तक उस्मानी साहब ने लिखा, हमारे बुजुर्ग मौलाना यूसुफ राय मौले की बात है, तवज्जो से सुनो। ये तबलीग के बड़े गुजरे हैं मौलाना यूसुफ राय मौला, मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह के बेटे। उसके जमाने में महंगाई आ गई, क्या आ गई, तवज्जो से सुनो, क्या आ गई, महंगाई आई। तो लोग इनके पास आया कि हम क्या मुजाहरे न करें हुकूमत के खिलाफ, के भाई महंगाई क्या लगे, मुजाहरे न करे, उनसे इजाजत लेना था कि रोडों पर निकल करके भाई ये महंगाई खत्म कर। तो क्या बताया कि मुजाहरे करना बातिल वालों का तरीका है, मुजाहरे करना किन का तरीका है, बातिल वालों, अगर करोगे तो भी बातिल वालों के सब में कड़े की जाए। फिर फरमाया कि एक इंसान है, एक महंगाई है, दो चीजें है। ये बहुत प्यारी मिसाल दिया करता, वो जो से सुनोगे, ये तराजू के दो पलड़े हैं, ये तराजू के, अगर इंसान ईमान अमल के वजह से
वो कीमती बन करके वजनी बन जाता है, तो वो महंगाई वाला पड़ा हल्का हो जाता है, चीजें की कीमत खत्म हो जाती है, कम हो जाती है। लेकिन जब इंसान गुनाह की वजह से, गुनाहों के वजह से इंसान की कीमत कम हो जाती है, तो वो महंगाई वाला पड़ा भारी हो जाता है। ये बहुत बड़े हकीम ने ये मसला बताया। अभी महंगाई को खत्म करना चाहो तो लोगों के ईमान अमाल पर लगाओ। यकीन करो मेरे प्यारे भाई, ये बीबीसी की खबरें नहीं है, इन साइंसदानों की बातें नहीं है, ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें है। अल अमानतु तजुर्रु रिज़्क वल खियानतु तजुर्रु अल फक्र। अमानत रिज़्क को खींच लेती है, अमानत रिज़्क को, अमानतदारी रिज़्क को, ये हदीस है। और खियानत तंगदस्ती को खींच लेती है। आज दुनिया में खियानत ज्यादा है या अमानत ज्यादा है? और खयानत में सोच है कि खयानत करूंगा तो फिर मेरी जिंदगी बनेगी, रिजक आएगा। नबी कहते हैं अकल न चलाओ घट जाएगा। खयानत से रिजक घटती है, अमानत से रिजक बढ़ती है। ये हदीस है, अल अमानतु तजुर्रु रिज़्क। तो मेरे प्यारे भाइयों, अब फिर फरमाते हैं हदीस में आगे, ये लंबी हदीस है जो मैंने सफा बताया 97, के ऐ ज़ुबैर खुद भी खर्च करो, लोगों पर खर्च करो, बांध करके ना रखो, ताकि अल्लाह पाक तुमसे बांध करके। फिर फरमाता है सखावत जो होती है वो यकीन की वजह से होता है, सखावत जो होती है, और बुखल जो होता है शक की वजह से। शक क्या मतलब, ये खर्च करूंगा तो फिर मैं क्या करूंगा। फिर अजीब बात कही, सखावत जो होती है यकीन की वजह से, बुखल जो होता है, और यकीन वाले दोजख में नहीं जाएंगे, शक वाले जन्नत में नहीं जाएंगे। भाई यकीन वाले दोजख में, शक वाले जन्नत में नहीं जाएंगे। ज़ुबैर, नेक लोगों की इज्जत बढ़ाओ, और अल्लाह बहादुरी को पसंद करता है, शाम शाम पावर बिचू, और फैशात के गालिब होने की वजह तेज अकल को पसंद करता है, और नजायज चीज आने से आदमी के ब्रेक लग जाए, नेक लोगों के साथ बैठो, और फासिक आदमी के साथ रास्ते पर भी न चलो। ये नबी की वसीयत, जो दिखते कि आदमी अल्लाह का नफरमान है इसके साथ रास्ते पर भी न चलो। फिर फरमाते हैं ये अल्लाह की वसीयत है मुझे और मेरी वसीयत है तुम्हें, जो इन पर अमल करेगा जन्नत में बगैर हिसाब किताब के रहे। एक हदीस पर अमल, जन्नत में बगैर हिसाब किताब के रहे। तो मैंने वो आयत में बताया कि रिज़्क का मसला वो अल्लाह ने अपने हाथ में लिया है, और अपने हाथ में भी फिर अमाल बताया है, अमाल से रिज़्क पड़ना गारंटी है। परसों एक हदीस देखी, जो घर में ये तीन चीजें करेगा, अस्सलाम अलैकुम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, कुल हुवल्लाह, यकीन करो, किताब का हवाले से बताता हूं। एक कहते इस आदमी पर रिज़्क की बारिश हो, जो घर में दाखिल होते वक्त अस्सलाम अलैकुम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, कुल हुवल्लाह अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद व लम यूलद। कंज़ुल माल में जो घर में दाखिल होते वक्त सूरह इखलास एक मरतबा पड़ेगा, इसके पड़ोसियों से भी फकर दूर किया। एक सहाबी आया, या रसूलल्लाह, इन्नी उहिब्बु अन युवस्सिअ अल्लाह फी रिज़्की, या रसूलल्लाह मैं चाहता हूँ अल्लाह मेरे एक रिज़्क को खोल दे। फरमाया तुम अला तहारत युवस्सिअ फी रिज़्का, हमेशा वो वुज़ू रहो, तुम्हारा रिज़्क खोल जाए। हमारे वुज़ू में रिज़्क का मसला है, नमाज तो बात की बात है, पक्की बात है, हदीस है, वुज़ू रहने से रिज़्क। और एक अजीब बात तकी उस्मानी ने लिखा है कि एक हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर ने बताया है कि जिस आदमी को ब्लड प्रेशर हो, वो ब्लड प्रेशर चेक कर फिर वुजू करे, फिर वुजू के बाद फौरन उसके ब्लड प्रेशर जरूर उसमें कमी आएगी, वुजू से आपके ब्लड प्रेशर भी नीचे हो जाए। अमाल में जिंदगी, अमाल में वादे है, रिज़्क के सारे 10 दरवाजे हैं, हमने सारे दरवाजे बंद कर दिए। सबसे बड़ा दरवाजा तकवा है, सबसे बड़ा दरवाजा तकवा, गुनाहों से परहेज। तकवा किसे कहते हैं? गुनाहों से, छोटा गुनाह बड़ा गुनाह।
एक गुना तो इस वक्त इतना ज्यादा है कि कोई उसको उलमा भी गुना नहीं समझते, खुदा पाक की कसम उलमा भी नहीं समझते। ये बड़े मोबाइल को दिन रात मशगूल होना, मुझे एक महीना पहले गालिबन यहाँ बयान था, मेरा ऐसा आलिम है मैं झूठ नहीं बोलता खुदा पाक, मेरे नजर में पूरे सरहद में इतना तकवे वाला आलिम पूरे सरहद में नजर नहीं आएगा जितना मिंगवरा में है मुफ्ती सरदार अली साहब। उसको नबी अलैहिस्सलाम का पैगाम आया है कि मेरे नायब से कहो कि लोगों को ये बड़े मोबाइल से रोक दे, मैंने उम्मत के लिए सारी जिंदगी रोया है और अर्श भी बोला नहीं है, ये मुझे ठेस पहुंचाते हैं इनमें गंदा प्रोग्राम देकर। किस किस की नियत है कि मोबाइल के फोन के अलावा इनको इस्तेमाल नहीं करूंगा। इधर एक मेजर साहब ने मुझे कहा कि उस दिन से मैंने बिल्कुल रख दिया है, और मेरे मोहल्ले में एक जवान है उसको जब ये की कि नबी इससे खुश हो जाता है यकीन करो खटक कलूनी में, उसने पत्थर लेकर एक को नीचे किया उसको टुकड़े, जब नबी इससे नाराज होते मैं किया हूं इस्तेमाल। जहर में तो छोटा मैं, लेकिन खुदा पाक की कसम कयामत में जब नबी के साथ मिलेगा नबी कितना खुश हो कि मेरी नाराजगी को इतना बर्दाश्त नहीं करता। मेरे प्यारे भाइयों, ये हमारे जवान तबका से दरखास्त है, ठीक है मोबाइल फोन के लिए इस्तेमाल करो, लेकिन हाँ इनमें ज्यादा ये प्रोग्राम है तो इतनी गंदी चीजें है कि बुजुर्ग से बुजुर्ग आदमी नहीं बच सकता है। तक उस्मानी साहब का फतवा मेरे जेब में है, कामकों का गलत इस्तेमाल इंसान के दिल में जुल्मत की जुल्मत पैदा कर, उस जुल्मत का असर ये होता है कि इंसान को नीकी की तौफीक नहीं मिलती कहीं ना कहीं। ये तकी अल्फाज है, कहीं ना कहीं उसकी नजर उस जगह पड़ेगी जो उसके लिए दोजा का ईंधन बनने के लिए काफी है। औरत के लिए मर्द का कसदन देखना हराम है, इसमें औरत हो तो मर्दों की तस्वीर है, और मर्द के लिए औरत की खुदा पाक की कसम तानवी साहब के खलीफा है पर वो कहते हैं जैसे पराई औरत को देखना हराम है, इसकी तस्वीर को देखना भी यही दर्जा हराम है। ये तो जवान हाथ खड़ा करे कि इंशाल्लाह आइंदा के लिए ऐसे परहेज करेंगे, हाँ या अल्लाह सबको तौफीक। ये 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 ईमान को बहुत ठेस पहुंचाता है। तिलावत का वक्त नहीं रहा, जिक्र का वक्त नहीं रहा, बस इनके साथ आधी रात तक फिर सुबह के नमाजे का ज़ा होती है, तकवे से रिजक बन जाता है। फकी अबुल्ले समरकंदी, फकी अबुल्ले समरकंदी बुजुर्ग गुजरा है, ये पहले जमाने की बात है, तिजारत का सामान एक इलाके से दूसरे इलाके पर ऊंटों और गधों पर लेके जाते थे फिर रुख करने के लिए, रास्ते में काफले लूट जाते थे, आपका काफला लूट गया, क्या हो गया तो आपके एक बोरी से ढीले निकले मट्टी के ढीले, तो वो डाकू हैरान हो गए कि ये मट्टी कहां लेके बेच रहा है, दिखाओ रही चेता खरसाई पेड़ पर खबर आ, मट्टी के जैसे आम मट्टी होता है, कोई खास मट्टी नहीं है जैसे जमीन की मट्टी, उसकी ढीले बने हुई है बोरी भरी हुई है। तो काफले वाले से पूछा कि ये बोरी किसकी है, पता चला वो किया बुल्ले समरकंदी के है कि भाई इसको कहां बेच रहे। उसने कहा ये बेचने के लिए नहीं है, मैं इंसान हूं फरिश्ता नहीं हूं, मुझे जरूरत पड़ती है स्पंजी की, तो मैं पराए जमीन से ढीला उठा करके स्पंजा करना ये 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 तकवा के खिलाफ समझता, अपनी जमीन की ढीले लिए है स्पंजे के वक्त उसको इस्तेमाल। देखो अमल तो छोटा है लेकिन खुदा पाक की कसम किताब में लिखा है वो डाकू पर इतना असर हो कि वो रोने लगे कि भाई एक आदमी पराए जमीन की ढीले नहीं, हम कयामत के दिन अल्लाह को किया रोने लगे और सारे काफिले वालों को सामान वापस कर दिया, इसका तो छोड़ो उसको वापस गया। और ये तकवे के बरकत से गुनाहों से परहेज करो, अल्लाह तुम पर रिज़्क के दरवाजे, ये कुरान में है वमन यत्तकिल्ला यजअल लहु मखरजा व यरज़ुकु मिन हैसु, अपने बच्चों को तकवा सिखाओ अल्लाह तंगी से निकालेगा तकवे के बरकत से। ऐसा यहां मर्दान में पेशावर की जमात आई थी, मैंने तो देखा नहीं है, मशहूर डॉक्टर डॉक्टर तारिक, इसके बच्चे को आपको पता है 8-10 साल पहले ये अगवा की केसें बहुत ज्यादा होती थी, अगवा होते थे फिर 70 लाख 20 लाख पैसे डिमांड करते थे, इसके बच्चे को किसी ने अगवा के पहाड़ों में लेके गया, बड़ा मालदार था, तो वो बच्चा जो था वो रोता था, कम उम्र था, वो डाकू उनके रोने से तंग थे। इंसान फिर भी इंसान है, जब उनके साथ बच्चा रोता है तो वो पैसों की लालच में छोड़ती भी नहीं आवर, तो उसके लिए टीवी लगाया, किया लगाया, तो वो बच्चा टीवी को छोड़कर उधर धूप में है, वो फिर टीवी के उस पर मशगूल हो जाए तो डाकू ने कहा तुम ये टीवी क्यों नहीं देखते छोटे पर, उसने कहा ये गुनाह है, उसने कहा गुनाह क्या होता है, इससे अल्लाह नाराज होता है,
वो डाकू ने बड़े डाकू जो सरदार था डाकू का, उसको एक बचाई सी बात करता है, देखो दिल तो अल्लाह, उसके दिल में अल्लाह ने खौफ डाला कि तुम किसी वली को पकड़ करके ले आए, मेरा बेड़ा गर्क करते हो, अभी गाड़ी में बैठा करके जहां से पकड़ा है वहां पहुंच जाए। वो मैयत तकिल्ला, जो तकवा इख्तियार करेगा अल्लाह हर तंगी से निकाले। अपने बच्चों को डॉक्टर बनाते इंजीनियर, खुदा पाक की कसम कोई भी ये नहीं मेरा बच्चा तकवे वाला बन जाए। तकवा सारे परेशान, अभी वक्त नहीं है, कुरान में तकवे पर इतने वादे हैं, वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, यकीन रखो अल्लाह तकवे वालों के साथ है। हुदल्लिल मुत्तकीन, कुरान से फायदा तकवे वाले हासिल कर सकते हैं। तकवा ना हो तो कुरान पढ़ेगा कुछ उस पर असर नहीं करेगा, कुरान पढ़ेगा उनको हिदायत नहीं मिलेगी तकवे के बगैर। दूसरा चीज तवक्कुल है, हदीस या कुरान हदीस बता रहा हूं। दूसरा दरवाजा रिज़्क़ का, वलौ अन्नकुम ततवक्कलून अलल्लाह हक तवक्कुलिह लरज़क़कुम कमा यरज़क़ु अत्तैर तख़्ज़ु हिमासा व तरूहु बितान। सही हदीस है, अगर तुम अल्लाह पर भरोसा करो जैसे अल्लाह पर भरोसा करने का हक है, तुम्हें ऐसा रिजक देगा बगैर मेहनत के जैसे परिंदे सुबह को खाली पेट जाते हैं, शाम को आते हैं, नहीं दुकान है ना कारोबार। हजरत जी से किसी ने पूछा कि तुम कहते हैं तबलीग तबलीग, ये सारे मुसलमान तबलीग में लगे तो कहेंगे कहां से? वो कहेंगे जब तुम तबलीग में लगोगे काफिर कमाएंगे तुम कहीं। अब्दुल वहाब साहब की कब्र को अल्लाह नूर से भरते हैं, रायगढ़ के मेंबर पर ये बात सुनी हुई कि दो आदमी बेचारे अल्लाह सब मुसलमानों की औलाद को भी नशों से बचाए, वो नशा कर पूड़ रही थे, किसी जगह होटल में चले गए, वो परेशान थे, उनकी शिकल भी ऐसे फकीरों जैसी, कपड़े भी मेले, तो वो कुछ आदमी ने उन्हों देखा कि ये तो मिस्कीन है, कुछ पैसे दे दिए। वो पैसे इतने थे कि दो चीजों में से एक चीज होती थी, या खाना या नशा, वो होटल में दोनों चीजें मिलती थी। तो आपस में मशवरा किया कि कौन चीज जरूरी है, तो एक ने कहा कि रिज़क की जिम्मेदारी हमसे फूट रहे, उनका ईमान भी कभी, रिज़क की जिम्मेदारी तो अल्लाह ने ली है, पैसों पर नशा लेंगे। नशा लिया और कुर्सी में बैठे, एक कार आई, गाड़ी आई, तीन चार आदमी उसमें बैठे हैं, होटल वाले को ऑर्डर दिया कि मुर्गी रोस्ट कर, गपशप लगा रहे। वो गाड़ी वाले को फोन आया कि वहां एक्सीडेंट हुआ, तुम्हारा भाई उसमें या बेटा इंतकाल कर दिया, अभी वो मुर्गी कहां खा सकते हैं। होटल वो होटल वाले, ये पैसे ले लो, क्या हो गया, हमारा इमरजेंसी हो गया। वो कहते ये खाने के साथ क्या करूं, वो जो कुर्सी पर बैठे उनको कहला, बगैर पैसे कहलाने के लाया नहीं, ये तो हमारा एक एक मालंग थे, वो जहाँ जाते थे वो कहते हैं मैं अल्लाह से मांगता हूँ, या अल्लाह कहलाना है तो चावल गोश्त वार नहीं तो फिर सबर करूँगा। एक मस्जिद में गए तो मौली साहब ने कहा कि मालंग आ जाओ खाने पीने का, उसने क्या किया है, उसने क्या किया पूछते हो आप फकीर आदमी, उसने कहा मैं तो मुर्गी और चावल के गोश्त और चावल के, उसने कहा मस्त मालंग गर्जा सो गया। रात को दरवाजा खटखटाया मौली साहब को, एक महले वाले के हमारे में उस वक्त फ्रिज नहीं थे, हमारे मेहमान आने वाले थे, हमने उनके लिए खाना तैयार किया, वो आए नहीं, तो हमने कहा शायद मस्जिद में कोई होगा, तो मलंग को उठाया, मलंग तो मारा खाना आ गया। ये अना इंद जुन्न अब्दी भी, इंसान मेरे साथ जैसा गुमान करेगा मैं। तीसरा चीज नमाज है, नमाज की पाबंदी करो, घरों में किसी को बेनमाजी ना छोड़ो। ये तो मेरे प्यारे भाई हाथ उठाओ कि हमारे कोई घर में कोई बेनमाजी ना हो, यकीन करो नमाज जितनी भी अमाल करो कि नमाज के ना होने की वजह से बिल्कुल इतनी भी बरकत आती कि संभाल नहीं सकोगे। अपने घर में कोई भी बेनमाजी ना हो, 7 साल के बच्चों को भी नमाज पढ़ाने का नबी अलैहिस्सलाम का हुक्म है, 10 साल हो जाए नमाज ना पढ़े तो सजा दिया करो। नमाज पर वादा है। तीन दरवाजे हो गए, चौथा दरवाजा बहुत बड़ा दरवाजा है, इस्तिग़फ़ार है। मन लज़े मल इस्तिग़फ़ारा जअलल्लाहु मिन कुल्ली दुइकिन मख़रजा व मिन कुल्ली हम्मिन फ़रजा। ये तो मेरे प्यारे भाई सब मजमा शुरू करो, खुदा पाक की कसम कोई परेशानी तुम्हारी, मैं यहाँ जा रहा था वो पिछले साल
3 साल का एक आदमी था, मुझे कहने लगा तुम्हारे दो बातों से मुझे बड़ा फायदा। जब से मैंने 313 मुर्तबा इस्तिगफार शुरू किया मेरा कोई काम अटकता नहीं, मेरा कोई काम। और ये एक नहीं, बहुत से लोगों ने किस किस की नियत है, इंशाल्लाह आज से मैं 15-20 मिनट लगते हैं बेहतर इस्तिगफार अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा, इस्तिगफार की बरकत से महंगाई भी दूर हो जाती है, बारिशों का, औलाद का, बहुत से लोगों को इस्तिगफार की बरकत से अल्लाह ने औलाद दे दिया, नौकरी नहीं थी अल्लाह ने नौकरी दी। लेकिन इस्तिगफार के साथ थोड़ा सा ये भी करो कि जुबान पर इस्तिगफार हो, गुनाहों को भी छोड़ो। इस्तिगफार माना या लो तो हमें माफ करता है, ये वो ये भी लिखा है तफ़सीर मज़हरी में, जो गुनाह नहीं छोड़ता और कहता है या अल्लाह तू मुझे माफ करे, ये अल्लाह के साथ मजाक कर रहा है। गुनाहों से भी परहेज करो फिर इस्तिगफार, यकीन करो अल्लाह सारा काटा साफ करेगा पीछे का। इस्तिगफार रिज़्क़ का बहुत बड़ा जरिया है, रज़क़हुम नबी का बताया हुआ कैसी जगह से रिज़्क मिलेगा कि वह गुमान भी ना हो। इस्तिगफार और एक दरवाजा ऐसा है कि हमने सिर्फ बंद नहीं किया, सील किया है। सील करना जानते हो, ऐसा मजबूत बन गया कभी उसका खोलना मुश्किल है। वो बुखारी की हदीस है, मना हब्बा युनसा लहू फी असरिही व युबसत लहू फी रिज़्की फलयसिल रहिमहू, ये नबी की बात है बुखारी। जो आदमी ये चाहे कि अल्लाह उसकी उम्र को दराज करे, उसकी उम्र को और उसकी रिज़्क़ को बढ़ा दे, वो रिश्तेदारों के साथ किसी कीमत पर भी ताल्लुक न तोड़े रिश्तेदारों के साथ। हम इस धोखे में है कि वो ऐसा करता है तो हम क्यों करें। और बुखारी में दूसरे हदीस है, लैसल वासिलु बिल मुकाफी, जो वो अच्छाई करता है तो अच्छाई करता है, ये नाराज ना हो जाए। मैंने फारसी में एक जुमला वो पढ़ा है, निकी ब निकी करदन कार खरा नस्ता, मैं पैदाइशी देहाती आदमी हूँ पश्तो के दबर कहूँ मखपले इलाके की गतली द गर्मई मौसम के दखरूना दखरे खल अखलास की यो खरा दे वे मलिया कराई पला दे पले कराई, ये एक गद्दा दूसरे की माओ को वो कोरोजता है, दूसरा ये तो गद्दे करते हैं कि वो भी आसान करे। निकी पर निकी करदान खरा नस्ता, निकी पदी करदन कारे मरदा नस्ता, मर्दों का कम ये बुराई करे तो उनके साथ आलाई। ये मुझमाल यकीन करो खुदा पाक तुम अपने घर में पढ़ कर देखो कि मेरा जितना रिश्तेदार है इनके साथ मेरी बान है, चाहे ज्यादा थी उसने कहिया मैं इंशाल्लाह जाकर उनसे इंशाल्लाह कल माफी मांगूंगा, ये हाथ खड़ा करे मेरा किसी रिश्तेदार के साथ का ताल्लुक ना हो। तुम पर ये नबी की बात गारंटी है, तुम पर अल्लाह रिज़्क़ के दरवाजे खोल देगा, शक ना करो। मना हब्बा युनसा लहू फी असरिही बुखारी के व युबसत लहू फी रिज़्की फलयसिल रहिमहू, आगे कितने दरवाजे हो गए, 5 हो गए। आगे है हज उमरा, अल हज वल उमरा युनफियान अल फक्र वज़्ज़ुनूब का मा युनफिल कीर खुब्सुल हदीद, हज उमरे करने से रिज़्क और गुनाह ऐसे दूर हो जाता है जैसे भट्टी में लोहे का मेल को चेल दूर होता है, तंगदस्ती भी किसी हज आदमी को तुमने फकीर नहीं। हज पर जो माल लगता है वो और ये दरख्वास्त है मेरे प्यारे भाई मजमा जितना बेटा है जिसके जिम्मे हज फर्ज है, आए साल तो चला गया, अभी अभी से नियत करे कि चाहे मैं घर बीचू जो भी करूं, एक दफा हज फर्ज हो गया फिर तुमसे माल चला गया फिर तुम्हें अपने आप को फरोख करना पड़े, हज करना लाजिम हो गया, घर बेचना पड़ेगा जो भी करेगा, लेकिन हज जिम्मे, क्योंकि नबी ने बहुत सख्त वईद किए जिस पर हज फर्ज है अगर करे ना मौत आ जाए, वो चाहे यहूदी होकर के मरे या नसरानी होकर। हज उम्रे से और कितने हो गए, 7वां है निकाह। मैं पिंडी में था, एक नौजवान 25-30 साल का था, मैंने कहा शादी, उसने कहा बाप कहता है जब तुम अपने लिए नहीं कमा सकते तो बीवी क्यों किया करोगे, नौकरी ना हो तो। एक आदमी ने मुझे ये कहा, अभी दुबई में रह जाता मुझे कहाँ गश्त पर ले जाए, अभी दुबई कतर में वहां 40 साल रहता, ये कि औरत भी वो शादी में लेती है जिसकी मुलाजिमत हो, औरत मुलाजिमत की चीज नहीं। मेरे प्यारे भाई ये तो तबलीग के उसूल नहीं, लेकिन मुझे बड़ा गुस्सा आता है कि औरतों को पैसों का मशीन बनाइए, बड़ा बिखेरती है। औरतें पैसे कमाने के लिए नहीं बनाई गई, औरतें घर की जीनत है। अल्लाह हम सब की हिफाजत करे। तानवी साहब ने लिखे औरत को कॉलेज में जाना और औरत को फालज में दाखिल होना कॉलेज में दाखिल होने से बेहतर है, फालज की मर्ज उसको लग जाए ज्यादा में। अल्लाह हम सब की हिफाजत करे।
तो ने कहा कुरान में हैवान के हुलायामा मिनकुम वस्वालिहीना मिन इबादिकुम वायमाएकुम इन यकुना फुकरा युग्निहिम अल्लाह, निकाह के वजह से अल्लाह तुम्हें गनी गनी करेगा। और आगे किया है कितने हो गए सात आठ है हिजरत وَمَنْ يُحَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغْمًا كَثِيرًا وَسَعَةً, जो अल्लाह के रास्ते में निकलेगा अल्लाह उसके रिज़्क के दरवाजे खोल। मैं उर्दन में गया खुदा पाक की कसम इतनी खुराक के महीने जिंदगी में देखी नहीं जितना उर्दन में। इस तरह और मुल्कों में रूस में ओहो रूस में ऐसा पुलाव खाया गया क्या मानेंगे नहीं महीने जिंदगी में ऐसा खाया। अल्लाह के रास्ते इतने अजीब अजीब चीजें अल्लाह के लाए, अल्लाह के रास्ते में रिज़्क बढ़ जाता है। समझ में आ गई। अच्छा तो मैं ये बताना चाहता था और आगे नवी जो है सूरह वाकया है, क्या है मन करा सूरत अल वाकया ते गुल्ला लैला ते लम तो से वो फाका तना बदा, जो हर रात सूरह फातिहा घर में पड़ेगा उस घर में कभी फाका नहीं आता। वकान अपने मसूद या मोरो बनातियाँ यकराना बेहा, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद अपने बेटियों को खलीफा वक्त पैसे दे रहा है, उसने कहा तुम्हारे पैसों की जरूरत नहीं, उसने कहा तुम्हारा नरीना औलाद नहीं है बेटिया, उसने कहा मैंने अपने बेटियों को सूरह वाकया याद कराया, बादशाह की पैसों की जरूरत नहीं, बादशाह से पैसे नहीं लेते खलीफा से, सूरह वाकया है हमारे साथ तो ऐसे अमाल है। मैंने कहा एक वजू पर वादे है, वो आदमी की बात नहीं बताई कि तुम्हारे दो बातों से ज्यादा, एक इस्तगफार से एक जब से मैंने वजू में पानी का, मुझे बड़ा आज जोहर के नमाज में एक मौली साहब को देखा इतना इसराफ कर रहे हैं पानी, पता नहीं ये क्यों समझ में नहीं आते, टूटी खूल करके कोई मिंदी तो नहीं लगे, बंद करो खोलो थोड़ा सा, ये इसराफ जो करेगा सारी जिंदगी अल्लाह के नापसंद आदमी बन जाता है। इसराफ पानी मेरे बहुत बड़े उस्ताद कहते जो वुजू में इसराफ करेगा उसकी पूरी जिंदगी इसराफ पानी, और कुरान में इसराफ वाले अल्लाह के नापसंदीदा लोग हैं। किस किस की नियत है इंशाल्लाह आज से मैं कोशिश करूंगा टूटी लोग फौरन बंद करूंगा। इतना नबी अलैहिस्सलाम एक मुद पानी से वुजू बनाते थे, मुद कितना है 875 ग्राम तकरीबन, एक किलो से कम। ये बहुत से लोगों ने मुझे कहा कि जब से हमने वुजू में पानी इस्तेमाल किया हमने अपने नमाज में जरूरत जबरदस्त नूरानियत दी। क्या अफगानिस्तान में एक डॉक्टर ने कहा जब ने मैं इसने वुजू में पानी कम किया 3 साल से मेरी जिंदगी आसान हो गई वुजू में पानी कम करने से। ये छोटी चीजें न समझो, इनमें बड़ी वो नूर छुपी हुई है। तो मेरे बयान का वो ये था कि इंसान के दो चीजें हैं, एक आखिरत बनना वो अल्लाह ने हमारे हाथ में दिया है, और एक है दुनिया जरूरियात अल्लाह ने अपने हाथ लिया है। हमने अपना काम छोड़ा है अल्लाह के काम में लगाया, सुबह शाम दुनिया का माने, दुनिया का माना मना नहीं लेकिन इस तरह का माना भी इजाजत नहीं है जैसे सुबह शाम लगो, दिन के लिए आपके साथ वक्त नहीं है। जो दीन के लिए वक्त फारिग नहीं कर सकता है मौलाना यूसुफ इसका बीवी बच्चों का पालना हर किस दीन ने धोखे में पड़ा हुआ, ये फितना है। अल्लाह हाँ दीन के हाँ को जरूरत है और तुम्हारे लिए साथ वक्त नहीं। सहाबा ने भूख में दीन का काम किया, पत्ते खाया। बुखारी में हदीस है अब्दुल्लाह इब्ने अबी उफाफ रज़न फरमाते वलकद गज़ा तुम्हारा रसूल सबा गज़वातिन वमा काना तुआमुना इल्ला जरात, नबी अलैहिस्सलाम के साथ 7 मरतबा अल्लाह के रास्ते में निकलो हमारा फराक टड़ियों के अलावा नहीं थी, कभी जिंदगी में टड़िया खाई है। दूसरा सहाबी कहते हैं कि हमने अल्लाह के रास्ते में निकले फराक खत्म कही माकाना तो इल्ला उराक अलशजार हत्ता शक्कत अजदाकुना, हम दरख्तों के पत्ते काटते थे हमारे वो पट गए। ये दीन आसानी से नहीं आया, थोड़ा सा मेरे प्यारे ये तो गुजर जाएगी लेकिन आखिरत में फिर खून के आंसू बहाएंगे जब देखेंगे कि हमारे मोहल्ले में ये गरीब आदमी ने इतना कमाया और मैं खाली हाथ आया हूं। इसी को आठ में लोग कहां कहां गुर्बत में कितने मुल्कों के सफर किए और महीने अभी तक 4 महीने भी नहीं लगा। ये जिम्मेदारी है, ये बात मेरी जरूर सुनो। बहुत से तबका इस तबके में है पूरी दीन पर चलने वाला दीनदार कहलाया जाएगा लेकिन दीन का मददगार
अल्लाह के पाक के हमसे दोनों मुतालिबे। मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब पाकिस्तान में सबसे बड़ा मुफ्ती, उसके मारिफुल कुरान सूरह असर में लिख रहे अपने अपने जाती अमाल पर मुतमैन होना अपने लिए निजात का दरवाजा बंद करना है। ये उम्मत अपने अमाल पर उसको छुटकारा नहीं मिलेगी, इसके जिम्मे दोहरा काम अल्लाह ने लगाया। ये जो परेशानियां है इस काम की वजह से, हदीस मैंने बयान की, हाँ जब तुम कुछ लोग जिम्मेदारी में लगेंगे कि शहजाद तबाया तुम बिलईना व रजी तुम बेजर व खस तुम बे असना फिल बकर, कुछ दुकानों के सजाने में, कुछ जमीनों के बनाने में और अल्लाह के रास्ते की मेहनत छोड़ गया, अल्लाह तुम पर जिल्लत मुकर्र गया, उस वक्त तो उस जिल्लत से निकल नहीं सकते जब तक वापस नहीं हो गए। मौलाना सईद अहमद खान साहब इसका अजीब तशरीह करते हैं, हत्ता तरजो इला जिहादकुम ने हत्ता तरजो इला दीनकुम, वो बताते थे कि दीन के मेहनत छोड़ना ऐसा है जैसी थी दीन को छोड़ा, इसलिए अल्लाह के नबी ने हत्ता तरजो इला दीनकुम। तो नीयत के दर्जे में सारा मजमा ये करो, इंशाल्लाह इस काम को करेंगे। नीयत तो करो और आहिस्ता आहिस्ता करो। हमारा पीर साहब मिसाल देते हैं कि भाई बच्चा जब पैदा हो जाता है करवट भी नहीं बदल सकता है, जब बच्चा दुनिया से आ में आता है माँ के पेट से, लेकिन उस पर मेहनत करते करते फिर बड़ा पहलवान बन जाता है वही बच्चा। हम थोड़ा थोड़ा करेंगे, आगे अल्लाह से मांगेंगे इंशाल्लाह, फिर अल्लाह पाक हमें छत पर पहुंचाएंगे। नियत के दर्जे में जितना मजमा है मेरे प्यारे भाई, इस काम की नियत करो। और इसका आसान तरतीब यह है कि जब तक ज्यादा वक्त नहीं लगा सकते या ये थोड़े थोड़े से शुरू करो, महीने का से रोजा पाबंदी से शुरू करो, हफ्ते में जो कष्ट होते हैं, ये मेरी बात बहुत तवज्जो सुनो, जब भी घर में कोई परेशानी हो, मोहल्ले में जो कष्ट में उसमें निकल कर दुआ मांगो, उमूमी कष्ट की दुआ अल्लाह पाक के अर्श को हिला दी, ये तहज्जुद से भी पढ़े, दो कष्टें करो, तालीम में बैठो, घर में तालीम करो, और इस तरह रोजाना मस्जिद को वक्त देने की कोशिश करो, रोजाना मस्जिद। ये मजमा आज से तू नियत कर ले, ये मेरा ये बहुत छोटा मुतालबा है कि इंशाल्लाह मैं रोजाना अपने मस्जिद में ढाई घंटे, पुराने साथी नए साथी आधे घंटे से तू शुरू करे, असर या मगरब में अपने अपने मस्जिद में मैंने रोजाना देना है। देखो अल्लाह के घर में हाथ खड़ा कर दिया है, ये कल से फिर शुरू करना है इंशाल्लाह, इसके बरकत से अल्लाह तुम्हें इस काम में आगे बढ़ाएगा। और जब तुम दीन के लिए वक्त फारे करोगे, अल्लाह तुम्हारी बिगड़ी हुई कामों को बनाएगा, क्योंकि अल्लाह पाक की बात है, तफर्रग ले इबादत यमला सदरा का गना, तू जोर लगाओ अपने आप को फारे कर दो। उलमा जानते तफर्रो बाबे तफौल है, तू फारी नहीं है, जोर लगाओ अपने आप को फारे कर दो। अल्लाह फरमाते हैं मैं तेरी सीनों को गना से भर दूंगा और तुम्हारा मुख्ताजी खत्म करो। जब अल्लाह वादा करते हैं क्यों शक करते हो, सारा दिन दुनिया का काम करो, असर मगरिब में मस्जिद में वहां बैठ कर मुलाकातें करो, किसी को से रोजी के लिए तैयार करना, किसी को मुकामी काम के लिए तैयार करना, किसी को छिल्ली के लिए, समझ में आ गई। 10 साल हमने एक मोहल्ले में गश्त की, एक आदमी भी तैयार नहीं हुआ, अल्लाह हमें 10 साल की मेहनत का अजर देगा, हमारी तो हिफाजत होगी, ये मस्जिद के अमाल में हमारी हिफाजत भी है, तरबियत भी है। और एक दफा 4 महीने सबको लगाना जरूरी, ये 4 महीने जन्नत का टिकट नहीं है कि मैं सिर्फ जन्नत इसमें, लेकिन ये काम का सूझबूझ समझ में आता है, इसके बगैर नहीं आता है। एक आदमी डॉक्टर नहीं है और वो डॉक्टरी वो सर्टिफिकेट नहीं है तो वो हुकूमत पकड़ लेता है, अगर किसी उससे कोई मरीज मर गया तो उसको क्या लगता है, तो सुना पुछताना कहूं डॉक्टर न दाता वो इलाजू ना कही, हाँ क्या हो जाता है, नुकसान करता है। ये काम भी सीखना होता है, बाज लोग कहते हैं मैं तबलीग करता हूं सीखा नहीं है, वो फायदे के बजाय लोगों को और भी दीन से मुतनफिर करता है, वो सीखना पड़ता है, ये नबियों वाला काम है।